अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, जैसा कि आज आपके लिए हम छोटी सी टिप लेके आई हैं। ये अल्फनार की स्मार्ट अर्थ फॉल्ट इंडिकेटर है, ठीक है, जो कि आपको नज़र आ रहा होगा। और ये आप देख सकते हैं, ये अर्थ फॉल्ट है। जैसे कोई भी मसला होगा केबल वगैरह को या ट्रांसफार्मर वगैरह को, और इसका यही फ़ायदा है। आप ये देख सकते हैं पूरी इंशाल्लाह। तनवीर भाई ज़्यादा आप इसको असम्बल करके बताएं मेरे व्यूवर्स को, तो इनके भी थोड़ा इल्म में इजाफा हो सकता है। ये चेक कर सकते हैं, ये रीसेट बटन है, ठीक है, ये अलार्म सेंसर है और ये रीसेट बटन है। और ये अंदर से पूरी आप देख सकते हैं, इसका पूरी ये डिटेल लिखा हुआ है। ये चेक करें, तनवीर भाई ज़रा इनको बताएं असेंबल करके। ये आप तरीकाकार यही है, इसका जो ये क्लिप है, जी क्लिप इसके साथ इधर लगेगा। ये आप देख दो क्लिप है इसका जी, एक ये क्लिप है, ये लगेगा यहाँ पर इधर। आसान से बताना कि मेरे व्यूवर्स को जो कि ना नहीं बिल्कुल कोई भी मसला मसाइल ना हो ये वीडियो में। बिल्कुल आसान है, सिर्फ आपने इसका फिटिंग कर दिया जी। ये छोटा क्लिप इधर लग गया, ये बड़ा क्लिप है, ये भी आपका यहाँ लग गया, ये लग गया आपका, ठीक हो गया। ये पीछे लग गया, बाकी ये आ गया। बाकी इसका एंटीना है, इसमें सिम वगैरह भी है, वो तो आपने इसका बताया इसका नहीं। ये आप देख सकते हैं, ये इसका सिम है, ये सिम भी है ऑलरेडी, ठीक है, ठीक है तनवीर भाई आगे चले। सिम का जिसका वाईफाई के साथ, वाईफाई यानी नेट सिस्टम है, नेट के साथ अटैच है, ऑनलाइन है। और इसका ये एंटीना ये आप देख सकते हैं, ये एंटीना है। अभी तनवीर भाई आपको ये भी लगा के दिखाते हैं। ये ऊपर से आप छोटा सा सुराख नज़र आ रहा होगा, ठीक है, ये एंटीने के लिए बना हुआ है, ठीक है। ये अंदर की तरफ एंटीने का जो कि नट हमने टाइट कर दिया है। एंटीने का जो पॉइंट है, ये एंटीने का पॉइंट है, ये वाला ऊपर लिखा हुआ है, ठीक ठीक, ये एंटीने का पॉइंट है। ये आपने इसको यहाँ एडजस्ट कर देना है इसके साथ, ठीक हो गया। तो ये पूरे आसान तरीके से आपको मेरे व्यूवर्स को जो है ना डिटेल में बता देना, क्योंकि अगर मेरी वीडियो जो देखे उसको मेरी वीडियो से कुछ फ़ायदा ही हासिल हो। ये अलंकी के साथ इसका प्रोसेस ये कंप्लीट हो गया, ये प्रोसेस खत्म है, खत्म हो गया। इसके साथ क्या, ये सिर्फ एंटीने के लिए एंटीना इंस्टॉल करना है इसके साथ। जी जी, तो मालूम नहीं होता इधर बाहर पीछे जाओ। चलो ये अभी आपको दूसरा इसका प्रोसेस बता रहे हैं, इसमें जो कि तो भाई ज़रा फिक्स करके बताएं इनको। इसका ये क्लिप आएगा इधर, ये वाला क्लैंप आ जाएगा यहाँ, ये ठीक हो, ये एडजस्ट हो गया, ठीक। अब इसको हमने देना 220 220 आएगा। और इसका जो रिले है ना, रिले जो फॉल्ट इंडिकेटर होगा, सेंस जी, सेंसर जो है उसको हमने यहाँ पर करेंगे। ये जो सेंसर है, ये डिवाइस है, ये जो लगेगी केबल के साथ, ऐसे करके लगेगी, रोलिंग में केबल के साथ लगेगी। इसका पॉइंट है ये वाला, ये इसका प्रोसेस बाद में हम आपको बताएंगे। अभी हम आपको केबल का इंस्टॉलेशन के बारे में बता रहे हैं कि उसको कैसे इंस्टॉल करना है, ये ना फिक्सिंग कैसे करना है। ये इसका इंडिकेटर है, इंडिकेटर लगेगा इस यहाँ पर। इसका नंबर्स भी व्यूअर्स को बता देना, जो कि आसानी के साथ व्यूअर्स अगर ये इंडिकेटर इसका, ये 7 और 8 में
LED 2 रेड, LED 2 ब्लैक। ठीक है। और ये इधर 7 और 8 नंबर में लगेगा ये वाला। ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये 7 और 8 नंबर में इसका जो इंडिकेटर है वो लगेगा LED पे। ये केबल आ रहा है यहाँ से, ये 7 और 8 नंबर आ रहा है। ठीक हो गया भाई। और दूसरा इसका जो और 220 है, और ये इसका नंबर ये 18-19 नंबर आएगा इसका। ठीक है। जो भी मैंने ये एडवाइस बताई है ना आपको, जी जी, ये वाली डिवाइस ये इसकी जो इंस्टॉल इधर होगा। ये 18 में और 19 में आएगा। ये 19 इसका केबल जो है तार है ना, जो इधर लगेगा 18 और 19 नंबर पे। किलम लगाओ। अभी हम आपको लगा के दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये फॉल्ट सेंसर का जो कि तार इधर से निकाल दिया गया है अंदर के लिए। और अभी ये जैसे ही हमने आपको बताया था 18 और 19 नंबर पॉइंट में आएगा। ये देख सकते हैं 18 और 19 नंबर आपको नज़र आ रहा होगा। ये रेड और ब्लैक का इसमें कोई मसला नहीं है। रेड और ब्लू का कोई मसला नहीं, किसी भी आप नंबर पे लगा। सिर्फ इसका मेन जो पॉइंट है ना वो 18 और 19 है। वो लेफ्ट राइट किधर भी आप लगा सकते हैं, इसका नो प्रॉब्लम। ब्लू ब्राउन कहीं भी लगा। हाँ, मेन ये है कि इसको 18-19 पे आपने लगाना है। जैसा कि ये हमारी आप देख सकते हैं केबल जो कि फिक्स हमने कर दी है 18-19 नंबर पे। और ये भी इसका प्रोसेस ख़त्म हो चुका है, कंप्लीट हो गया। और ये आपको साइड में नज़र आ रहा होगा। ये इसका ये आपको साइड पे नज़र आ रहा होगा। ये 220 का वायर है, ठीक है। ये 220 इसको वोल्टेज 220 देना है, 382 वोल्टेज नहीं, इसको बस 220 है। 220 का ये पॉइंट है ये। ठीक हो गया तनवीर भाई। चलो थोड़ा इसको ज़रा ना बंद करके दिखाएं। तनवीर भाई, ये जो दो केबलें नज़र आ रही हैं, मैं आपको बता रहा हूँ जी। ये वाला जो है, ये अपने सबसे पहले मैंने बताया था आपको, जी, ये वाला रीसेट बटन है, रीसेट बटन है इसका। रीसेट पुशिंग, ठीक। ये बटन पुश के साथ बटन। ये केबल इसका लगेगा ये। ठीक है, तो इसका भी कोई मसला नहीं, लेफ्ट राइट का कोई मसला नहीं है इसका भी, कोई रेड वाला बस फिक्स होना चाहिए। कोई भी कहाँ से कहीं भी लगा दो इसका। ठीक हो गया तनवीर भाई। ये इसमें खोल के इसको जी, ये इसका मेन डिवाइस ये इधर कनेक्ट है, या इसके साथ कनेक्ट इधर से कनेक्ट है। और बाद में ये रोलिंग किया हुआ केबल आप देख सकते हैं, ये रोल किया हुआ केबल, और बाद में ये बटन है। ये हो गया। ठीक, अब इसका मुकम्मल सारा अंदर करोगे। ये प्रोसेस ख़त्म हो गया, ठीक है। अब इसको इंस्टॉल करने का वो भी हम ठीक है, वो आपको आगे आगे इंशाल्लाह पूरा प्रोसेस बताएंगे। ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं एक क्लम्प हमने नीचे लगाया हुआ है, ठीक है। एक ही ऊपर की तरफ है ये, और दीवार के साथ ये लगेगा। एक क्लम्प हमने ऊपर लगाया हुआ है, ये हमने लगाना है द्वार पे। अगर द्वार पे द्वार नहीं है तो फिर हमने इसका आर्म्यू के साथ इसका स्टैंड बनाया हुआ है, वो जो कि गाड़ी में पड़ा है। लेकिन हमारे पास आसान तरीका यही है कि हम इसको द्वार पे लगा देंगे, जल्दी काम भी ख़त्म हो जाएगा, और आसान तरीका भी यही है। नहीं तो इसके पास दूसरा प्रोसेस भी है हमारे पास, ऑलरेडी इसका स्टैंड भी है। ये आप देख सकते हैं, ये हमने द्वार पे ऑलरेडी ड्रिल किया हुआ था, ये पहले से भी लगा हुआ है, ठीक है। ये हम नया डिवाइस लगा रहे हैं। अर्थ फॉल्ट इंडिकेटर है, ठीक है। नहीं, अभी हमारा प्रोसेस बाकी रह गया है, वो फॉल्ट इंडिकेटर जो कि केबल को अटैच करना है, और 220
जो कि हमने इंस्टॉल करनी है, जो इसको डिवाइस को पावर ऑन करेगी। यही प्रोसेस बाकी है इसका। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सारा प्रोसेस ख़त्म हो चुका है, जो कि हमने ऑलरेडी वीडियो फर्स्ट में आपको सब दिखा दी है। और अपने बाइक को भी सपोर्ट ऐसे ही करते रहा करें, और हम आपके लिए छोटी छोटी टिप लेके आते रहेंगे। हम ये रात को हमारा इमरजेंसी ड्यूटी चल रहा था, और ये भी बोलते साथ में हमारे कंपनी बोलता है ये भी आस्ता आस्ता थोड़ा सा कंपनी का भी काम करें। हम बोला चलो गुजारा करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये अर्थ इंडिकेटर जो कि हमने केबल को भी अटैच करना है, और आपको नज़र आ रहा होगा। पहला क्लिप, ये छोटी छोटी 2 क्लिपियाँ भी आती हैं इसके साथ। उसके बाद ये टेप है ब्लैक कलर का, ये भी लगाना है, पूरी फिक्स करनी है ना। चलो एक तो ला ये भाई के देख सकते हैं ब्लैक टेप जो क्लिप के ऊपर लगा दिए, और ये भी प्रोसेस जैसा कि आप देख सकते हैं अभी सारा प्रोसेस ख़त्म हो चुका है। अभी जो कि बस 220 पावर हमारा इंस्टॉल बाकी है, और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह स्मार्ट फॉल्ट इंडिकेटर जो कि एनर्जाइज हो जाएगा। ठीक है, और अपने भाई को भी सपोर्ट थोड़ा करते रहा करें, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया कीजिए। तो आपके लिए हम अच्छी वीडियो अच्छी टिप्स लेके आते हैं कि चलो हमारी वजह से आपका भी थोड़ा इल्म में इजाफा हो सके। जो कि अल्हम्दुलिल्लाह 220 का प्रोसेस भी ख़त्म हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं इंडिकेटर हमने 220 पावर इसको सप्लाई दे दी है, और ये इंडिकेटर अपना काम करना स्टार्ट कर दिए। ठीक है, और हमारा वीडियो देखते रहा करें, चैनल को सपोर्ट करते रहा करें, और हम आपके लिए अच्छी टिप लेके आते रहेंगे, और अपने दुआओं में भी याद रखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।